तो आप सबका स्वागत है हमारे चैनल पे। और मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप कोई भी मूवी डाउनलोड करते हैं तो डाउनलोड करने के बाद क्या होता है कि जो आपका ऑडियो है वो आगे पीछे होता है, मतलब लिपसिंग जो है वो मैच नहीं करती है, वो मिस मैच होती है। तो आप क्या करते हैं कि मूवी को जो है डिलीट कर देते हैं, ये समझ के कि इसका जो लिपसिंग है मैच नहीं हो रहा है तो इसे हम सही नहीं कर सकते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं है, आप लिपसिंग को मिला सकते हैं, मिलाने के बाद उसको आप देख सकते हैं। तो चलिए हम आपको समझाते हैं कि उसको कैसे मिलाना है। तो आपको हम अपने फ़ोन के डिस्प्ले पे लेके चल रहे हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छा लगे तो लाइक कर देना, ये रिक्वेस्ट है आपसे। तो चलिए आपको फ़ोन के डिस्प्ले पे लेके चलते हैं आपको। तो आ गए हैं हम फ़ोन के डिस्प्ले पे। तो हमें सबसे पहले MX प्लेयर में जाना है। MX प्लेयर, देखिए MX प्लेयर में हम आ गए, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम जो मूवी हम डाउनलोड किए हैं उस मूवी पे जाना है। तो मूवी हम डाउनलोड किए हैं स्पाइडरमैन है, ये देखिए हमारा मूवी है। और मैं आपको सुना देता हूँ, आपको वॉइस समझ में आ जाएगी कि इसमें मिसमैच है या क्या है। तो शुक्रिया रे। बात है कि हैरी, बात क्या है? देख लीजिए लिपसिंग मिक्स हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तुम्हें अपने आप पर शर्म नहीं आती? अपने आप पर शर्म नहीं आती मुझे। बात है कि हैरी, बात क्या है? हैरी ने बताया तुम विज्ञान में काफी माहिर हो, जानते हो। ये देखिए मैं भी अपने लिपसिंग आप जो में है छोटा वो वैज्ञानिक मिस मैच है, जानता नहीं हूं, मिल मैंने रहा आपकी है। खोज के बारे तो में आपको पढ़ा क्या है। करना है, और तुम ये राइट साइड के ऊपर में 3 बिंदु दिख रही है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऑडियो पे जाना है। ऑडियो पे जाने के बाद आपको सबसे नीचे जाना है। ये जो आपका कॉलम दिख रहा है नीचे का, इस पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद अगर आपकी जो साउंड है आगे है या पीछे है तो आप प्लस माइनस करके इसको मिला लीजिए। तो हम चलिए प्लस करके ट्राई करते हैं। अब वो तो हो जाना चाहिए हमारे अंदाज से। समझ गए? हाँ बिल्कुल, मैंने उस बारे में लिखा भी है। तुम्हारे मम्मी पापा को तुम पर बहुत नाज मैं है। अपने अंकल नहीं, आंटी नहीं के साथ मिला है रहता अभी। हूं। और आगे करते हैं। दस पे रोकते हैं, ओके 10 पे। उन्हें नाज है। खुशी हुई आपसे मिलकर। तुम्हारे मम्मी पापा को तुम पर बहुत नाज मैं अपने अंकल आंटी के साथ रहता हूँ, उन्हें मुझ पे नाज है। तक तो और आगे जाना खुशी हुई आपसे पड़ेगा। मिलकर। तुम्हारे मम्मी पापा को तुम पर बहुत नाज मैं अपने अंकल आंटी के साथ रहता हूँ। ये देखिए साउंड जो है वो मिल गया है, आप देख सकते हैं। यहाँ से देखते हैं। तुम्हें अपने आप पर शर्म नहीं आती? अपने आप पर शर्म नहीं आती मुझे। देखिए लिपसिंग जो है अब मिल रही है। हैरी, बात क्या है? जाने दीजिए। साउंड जो है पीटर। तो अब लिपसिंग जो है वो मिल रही है। तो अब आप मूवी को आराम से देख सकते हैं। और यहाँ से इसको आप कट कर दीजिए, ठीक है। लेकिन एक चीज़ और, अगर आपकी मूवी में साउंड जो है आगे पीछे नहीं है तो ये जो ऑप्शन है, कहाँ गया, ऑडियो में जाने के बाद ये जो ऑप्शन है ये शो ही नहीं करेगा, इनेबल दिखाएगा। तो आपकी जिस मूवी में लिपसिंग मिस मैच है उसी में ये शो करेगा। तो आपको ये बता दिया। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। और वीडियो देखने के लिए पूरा बहुत बहुत धन्यवाद आपका।